गर्म ही बहुत पड़ रही है आज बोले। अरे तुम्हें मैनर्स ना है बिल्कुल भी। तमीज नाम की कोई चीज आती है ना तेरे अंदर? काय को बेड़ा कर दो फिर। अरे ठीक है बात तेन सॉरी बोली मेट्रो में ना देखे तो ठीक है बात कैसे सॉरी बोलते बालक एक दूसरे से। जो तो छीके के बाद सॉरी ना बोलता ही। अरे तू क्या बात कर रहा है? रात को 2 बजे मुझ छिकाई मैं तो बराबर में करुआ सो रो बहुआ तू का जगह के सॉरी बोली। तू सॉरी की बात मत करे। सॉरी बोले करे सॉरी चल।